जब तक उधर से आता नहीं तब तक इधर से लगता ही नहीं। या आप इस आवाज की तरफ ध्यान जा रहा है क्या? चिंता मत करिए, किसी भी आवाज के कारण मेरा भाषण कभी भी ना रुकता था, ना रुकता है, ना रुकेगा। इसलिए उधर देखने की जरूरत नहीं। ये रिकॉर्डिंग जा रही है, प्रशासन भी ध्यान रखे कि ये सुरेश चौहान के का हिंदू शेरों के सामने भाषण है, रुकेगा नहीं।